रेलवे स्टेशन। हमारी ट्रेन पाकिस्तान ग्रीन लाइन एक्सप्रेस लोधरा रेलवे जंक्शन को थ्रू पास करते हुए, इससे जंक्शन इसलिए कहते हैं क्योंकि इधर से 3 मेन लाइनें पास होती हैं। एक कसूर की जानिब जाती है, एक मेन लाइन और एक जहानिया की तरफ जाती है। हाँ जी, मैं 1 मिनट करता हूँ। हमारी ट्रेन मेन लाइन को छोड़कर बोर्ड लाइन पर जाती हुई थ्रू जहानिया जाएगी खानेवाल जंक्शन।
जनाब 5 अब ग्रीन लाइन एक्सप्रेस विद GU409045 के साथ जहानिया रेलवे स्टेशन से थ्रू पास करेगी। जहानिया रेलवे स्टेशन पर हमारे बहुत ही प्यारे भाई मोहम्मद इनाम हकीम साहब हैं, जो कि रेल लवर हैं और बहुत ज़बरदस्त रेल लवर हैं। उनसे मुलाकात, सलाम दुआ होगी इंशाल्लाह, क्योंकि ये लूप लाइन से गुजरेगी। मेन पर कार्गो ट्रेन खड़ी है, जिसकी वजह से ये लूप लाइन से थ्रू पास होगी। लूप लाइन पर इंटर होते थे। जबरदस्त ट्रैक साउंड के साथ जहानिया रेलवे स्टेशन, जो कि गोल्ड लाइन पर मौजूद है। ये सामने खड़े हैं जी हकीम इनाम साहब। ये जी बहुत बड़े हमारे रेल लवर हैं जी, अल्लाह पाक इनको और मज़ीद तरक्कियाँ दे। ये बक्सर रेलवे से बहुत प्यार करते हैं। ट्रेन हमारी ट्रेन ग्रीन लाइन एक्सप्रेस खानेवाल जंक्शन पर प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर अराइवल बना रही है। ये तकरीबन 40 से 45 मिनट लेट अराइवल बना रही है जी। ट्वेंटी एट डाउन शालीमार एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर अराइवल बना रही है। तकरीबन 1 घंटे के करीब लेट है। फाइव अब ग्रीन लाइन एक्सप्रेस विद GE409045 के साथ खानेवाल रेलवे स्टेशन से डिपार्च करती हुई है। तकरीबन 45 से 50 मिनट लेट है सिर्फ।
میاں چنو ریلوے اسٹیشن کو پاس کرتے ہی ہمیں لنچ پرووائڈ کیا گیا، جس میں ایک نان تھا، دال تھی، قورمہ تھا، گلاب جامن تھا اور ایک رائتا۔ ہماری ٹرین 5 اپ گرین لائن ایکسپریس ساہیوال ریلوے اسٹیشن کو اسکپ کرتی ہوئی اور ادھر 9 اپ علامہ اقبال ایکسپریس کو اوورٹیک کرے گی۔ کارا ریلوے اسٹیشن کو سلو پاس میں اسکپ کرتی ہوئی، کیونکہ اس کا سٹارٹر پہلے ریڈ تھا، پھر اسے یلو سگنل مل گیا۔ یہ میرا سٹی ہے جدھر میں رہتا ہوں۔ سارے مسافر، سارے پیسنجر علامہ اقبال کا انتظار کرتے ہوئے۔
हमारे नोमी भाई हैं जो कि अब सीधा रावलपिंडी के लिए जाएंगे और हम जाएंगे वापसी उगाड़ा के लिए। नोमी भाई के साथ सफ़र बड़ा अच्छा रहा है हमारा। कोई नहीं नोमी भाई, इंशाल्लाह फिर मिलेंगे, दुआओं में याद रखना। 5 अब ग्रीन लाइन एक्सप्रेस तकरीबन 15 मिनट लेट लाहौर अराइवल बना रही है। माशाल्लाह सफ़र बड़ा अच्छा हो रहा है। इधर बारिश हो के हटी है थोड़ी देर पहले, इसकी वजह से मौसम सुहाना हो चुका है। ZCU 306304 पाक बिजनेस की क़यादत के लिए तैयार खड़ा है लाहौर रेलवे स्टेशन पर। हमारी ट्रेन 5 अब ग्रीन लाइन एक्सप्रेस प्लेटफार्म नंबर 2 पर लाहौर रेलवे स्टेशन पर अराइवल बना रही है। ये तकरीबन जस्ट 15 मिनट लेट अराइवल बना रही है। बेस्ट एक्सपीरियंस रहा है मेरा 5 अब ग्रीन लाइन एक्सप्रेस में। फाइव अब ग्रीन लाइन एक्सप्रेस G20 की क़यादत में तकरीबन 25 मिनट लेट लाहौर से रावलपिंडी और मारगला की तरफ रवाना होती हुई। फाइव अब ग्रीन लाइन एक्सप्रेस में मेरा बेस्ट एक्सपीरियंस रहा है क्योंकि इसमें ज़बरदस्त नाश्ता इतना ख़ास नहीं था, लेकिन जो लंच था वो बहुत ही ज़बरदस्त था।
इसे फैमिली ट्रेन भी कह सकते हैं, क्योंकि ये फैमिली लाहौर से कराची और पिंडी के लिए बेस्ट ट्रेन तस्वर की जाती है पाकिस्तान की। उम्मीद करता हूँ आपको ये व्लॉग और ये वीडियोस पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई वीडियोस और नए सफ़र में। तब तक के लिए अपने भाई को दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।